بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الخروج في طلب العلم. ورحل جابر بن عبد الله مسيرة شهر إلى عبد الله بن عنيس في حديث واحد. طلب علم کے لیے نکلنا اور سفر کرنا. حضرت جابر بن عبداللہ نے صرف ایک حدیث کے لیے عبداللہ بن انیس کی طرف ایک مہینے کا سفر کیا تھا، اور ایک مہینے کا سفر کر کے وہ شام گئے تھے. یہاں پر جو حدیث آئی ہے یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے. اس میں جو چند ایک اہم مسئلے ہیں ان کو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. طلب علم کے لیے سفر کرنا. امام مسلم نے حضرت ابو ہریرہ سے مرفوعاً روایت کیا ہے کہ جو آدمی علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. طلب علم کے سلسلے میں، اس کی فضیلت کے سلسلے میں، سفر کرنے کے سلسلے میں بہت ساری احادیث ہیں جن کو علماء اور محدثین نے اکٹھا کر دیا ہے. فی حدیث واحد، ایک حدیث کے لیے. تو ایک حدیث کے لیے حضرت جابر نے ایک مہینے کا سفر کیا. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے الادب المفرد میں اور الجامع الصحیح میں کتاب التوحید میں روایت کیا ہے. حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں اور یہ لمبی ہے. عن جابر بن عبد الله يقول بلغني عن رجل حديث. اس کا مفہوم یہ ہے، حضرت جابر کہتے ہیں کہ مجھے پتا چلا کہ ایک اصحاب ہیں جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ فلاں حدیث سنی ہے. میں نے اونٹ خریدا، اس پر اپنا کجاوہ باندھا، اور اس کے بعد میں پھر میں نے اپنے سفر کا آغاز کیا. چلتے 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 میں شام آ گیا. جس آدمی کے بارے میں میں نے سنا تھا کہ فلاں کے پاس وہ حدیث ہے، وہ تو عبداللہ بن انیس تھے. میں نے بواب سے کہا، ان کے دروازے پر جو چوکی دار تھا، میں نے ان سے کہا کہ جاؤ اور ان سے کہہ دو کہ جابر آئے ہوئے ہیں، دروازے پر بیٹھے ہیں. پھر ادھر سے بات آئی اور کہا کون جابر؟ ابن عبداللہ، عبداللہ کے بیٹے. میں نے کہا ہاں. وہ نکلے اور آ کر کے مجھ سے چمٹ گئے اور مجھے گلے سے لگا لیا. میں نے کہا کہ آپ کے واسطے سے مجھے حدیث معلوم ہوئی ہے کہ آپ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سنی ہے، یا یوں کہیں کہ آپ کے بارے میں مجھے پتا چلا ہے کہ آپ نے فلاں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے، تو بتائیے وہ حدیث کون سی ہے. مجھے اس بات کا ڈر ہے، مجھے اس بات کا خوف کہ ایسا نہ ہو کہ میں مر جاؤں اور اس کو سن نہ سکوں. تب انہوں نے کہا ہاں، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. آپ نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لوگوں کو ننگے اٹھائے گا. باب و فضل من علم و علم. قال الامام البخاری رحمہ اللہ حدثنا محمد بن العلا قال حدثنا حماد بن اسامہ عن برید بن عبداللہ عن ابی بردہ عن ابی موسیٰ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا. اس آدمی کی فضیلت کا بیان جس نے سیکھا اور سکھلایا، جس نے علم حاصل کیا اور اس کے بعد میں دوسروں کو سکھایا اور پڑھایا. یہ حضرت ابو موسیٰ کی حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا
कि इल्म और हिदायत देकर अल्लाह ताला ने जो मुझे भेजा है इसकी मिसाल उस ज्यादा बारिश के मानिंद है जो किसी इलाके में हुई। वहां पर एक जमीन ऐसी थी जो बड़ी अच्छी थी, उसने पानी सोख लिया, जज्ब कर लिया और घास और सब्जियां उगाई। इसमें एक इलाका ऐसा था जिसकी जमीन बहुत सख्त थी, इसने पानी रोक लिया, अल्लाह ताला ने इससे लोगों को फायदा पहुंचाया, लोगों ने ये पानी पिया, अपने जानवरों को पिलाया और इससे खेती की। और इसमें एक इलाका और एक जमीन ऐसी थी जो चटियल मैदान थी, बहुत सख्त थी, ना तो पानी रोका और ना सब्जी उगाई, घास उगाया। यही मिसाल है उनका जिन्होंने दीन में समझ हासिल किया और अल्लाह ताला ने फायदा पहुंचाया उनको उस चीज से जिसे देकर के हमको भेजा है, यानी इस्लामी शरीयत से। उन्होंने इल्म हासिल किया और दूसरों को भी सिखलाया। और उनकी मिसाल है जिन्होंने इसकी तरफ तवज्जो ही नहीं की और अल्लाह ने जो हिदायत हमको दी थी और जो हिदायत और दीन और शरीयत देकर के हमको भेजा था उसकी तरफ उन्होंने तवज्जो नहीं की, उसे कबूल नहीं किया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कहते हैं इसहाक ने कहा कि इसमें बास जमीन ऐसी थी जिसने पानी जज्ब कर लिया, उसको बोलते हैं सोख लिया, जज्ब कर लिया, पी लिया। काउन बोला जाता है जिसके ऊपर पानी बहे, पानी ऊपर ही से बह गया और ना तो उस पथरीली जमीन ने पानी को जज्ब किया और वहां तालाब भी नहीं है, गड्ढे भी नहीं है जहां पर वो इकट्ठा हो जाता। असफसफ कहते हैं हमवार और बराबर जमीन को। इस हदीस में बहुत से मुश्किल अल्फाज भी हैं। पहली बात ये कि सीखने और सिखलाने वाले की फजीलत है, जो पढ़ता है उसको तालिब कहते, जो पढ़ाता है उसको मुअल्लिम कहते, तो हर एक की फजीलत है। हदीस में गैस का लफ्ज आया है, गैस के माने बारिश के होते, नकिया तयबा उम्दा, तो यहाँ इससे पहले ताइफा है, ताइफा तो नकिया जमीन का अच्छा टुकड़ा, शानदार इलाका। अल उश्ब तर घास, ताजी गीली घास, उश्ब ताजा घास को कहते और अलकल खुश्क और तर दोनों को कहते हैं। अजादिब सख्त जमीन को कहते हैं, पथरीली जमीन जो पानी ना जज्ब करे। ये जदबुन की जमा है, अजादिब जदबुन की जमा है लेकिन गैर कयासी जमा है। कयला, ये देखिए एक लफ्ज आता है काला, काला यकीलू कैलन कैलतन कैलूलतन, दोपहर में सोना, और कैला माने है दोपहर में पिलाना, यह मुराद है पानी पी लेना, जस कर लेना। कियानुन काउन इसका मस्तर है। उस जमीन को कहते हैं जो हमवार हो, बराबर हो, चिकनी हो, इस पर पौधे ना उगते हों, असफ सफ बराबर जमीन। यहां पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मिसाल बयान की है ये तशरी तलब है। मिसाल की तशरी इस तरह से है कि इस हदीस में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत और इल्म को बारिश और लोगों की इस्तेदाद और तबीयतों को जमीन से तशबीह दी है।
और समझाया है कि जिस तरह आसमान से उतरने वाला पानी एक होता है लेकिन जमीन के हिस्से मुख्तलिफ होते हैं, उसकी सलाहियतें जुदा जुदा होती हैं, अलग अलग होती हैं, इसलिए एक ही बारिश से कोई ज़मीन फ़ायदा उठाती है और कोई नहीं उठाती। और ज़मीन भी दो किस्म की होती है, एक है अच्छी ज़मीन, दूसरी है ख़राब ज़मीन। अच्छी ज़मीन भी दो तरह की होती है, एक वो जो पानी को जज्ब करके खुद फ़ायदा उठाती है और फिर गल्ला, अनाज, फल, सब्जी और चारा वगैरह उगाती है। इससे इंसान, जानवर और अल्लाह की दूसरी मखलूक फ़ायदा उठाती है। यहाँ देखें, ज़मीन ने खुद फ़ायदा उठाया और दूसरों को फ़ायदा पहुँचाया। दूसरी वो ज़मीन है जो सख्त है, जो बारिश से खुद तो फ़ायदा नहीं उठाती लेकिन इसमें गड्ढे हैं, नाले हैं, तालाब हैं, ये सारा पानी जा कर के उसी में इकट्ठा हो जाता है। इस पानी से इंसान, जानवर और परिंदे फ़ायदा उठाते हैं। खेतों और बागों को सैराब किया जाता है। इसमें गौर करें, ज़मीन ने खुद फ़ायदा नहीं उठाया लेकिन अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा पहुँचाया। आलिम भी, आलिम दीन ये दो तरह के होते हैं। एक आलिम वो होता है जो बामल होता है, इल्म हासिल किया, इल्म पर अमल करता है और दूसरों को बताता है, दूसरों को पढ़ाता है, दीन से खुद भी फ़ायदा उठाता है और दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचाता है, ये अच्छा है। लेकिन इसके अलावा एक दूसरा आलिम है जो शरई इल्म हासिल करता है लेकिन खुद ज़्यादा अमल नहीं करता, अलबत्ता अपने इल्म और वाज़ो नसीहत से दूसरों को फ़ायदा पहुंचाता है, ये पहले की तरह से नहीं है। यहाँ ज़मीन की अब दूसरी किस्म आ रही है। ज़मीन की पहली किस्म अर्ज़ तैयबा और ज़मीन की दूसरी किस्म ख़राब ज़मीन। ज़मीन की दूसरी किस्म ज़मीन शोर और खारी ज़मीन है, ये चिकनी है, ये ना तो पानी जज्ब करती है और ना ही अपने पेट में गड्ढों, नालों, नीची जगहों में जमा करके दूसरों को फ़ायदा पहुंचाती है, बल्कि पानी गिरा, ज़मीन हमवार है, चिकनी है, पूरा पानी बहकर निकल गया। ये ज़मीन सबसे ख़राब और खबीस है। इसी तरह इंसानों में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दीन की बात सुनते हैं, उन पर इल्मे नबुवत की बारिश होती है लेकिन ये लोग उसको याद नहीं करते और ना ही उस पर अमल करते हैं और ना दूसरों को उसे बताते हैं, बल्कि कुछ तो ऐसे होते हैं जो उसको सुनना भी नहीं पसंद करते और इस पर बेजा तबसरे भी करते हैं। बारिश एक, ज़मीनी सलाहियतें मुख्तलिफ। रसूल पर जो वही उतरी है और आपको जो शरीयत दी गई है वो पूरी बनी नौ इंसान के लिए है और सब के लिए यकसा मुफीद है, लेकिन इससे इस्तिफादा करने वाले मुख्तलिफ होते हैं। कोई अपनी सलाहियत के मुताबिक उससे भरपूर फ़ायदा उठाता है और कोई नहीं उठाता। ये ऐसे है जैसे आसमान से नाजिल होने वाली बारिश एक होती है लेकिन ज़मीन की सलाहियतें अलग अलग होती हैं, कोई फ़ायदा उठाती है और फ़ायदा पहुंचाती है। यानी कोई ज़मीन बारिश से फ़ायदा उठाती है और दूसरों को फ़ायदा पहुंचाती है, कोई ज़मीन फ़ायदा नहीं उठाती लेकिन दूसरों को फ़ायदा पहुंचाती है, और कोई ज़मीन ऐसी होती है जो सिरे से न फ़ायदा उठाती है और न फ़ायदा पहुंचाती है। इसके बाद में हमारा जो अगला बाब आ रहा है वो है बाबू
رفي العلم وظهور الجهل وقال ربيع لا ينبغي لأحد عنده شيء من العلم أن يضيع نفسه علم کے اٹھ جانے کا بیان اور جہالت کا آ جانا جہالت کا غالب آنا جہالت کا ظاہر بھی ہونا ربیعہ کہتے ہیں کسی عالم کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے پاس علم ہے اور وہ اپنے نفس کو ضائع کر دے اپنے آپ کو برباد کر دے یہاں پر یہ روایت حضرت انس بن مالک سے مروی ہے وہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ علم یعنی علم دین یہ اٹھ جائے گا جہالت آ جائے گی جہالت عام ہو جائے گی اور اپنا قدم جمع لے گی اور شراب کثرت سے پی جائے گی زنا عام ہو جائے گا زنا پھیل جائے گا اسی طرح سے دوسری حدیث ہے حضرت انس کی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہیں ایک حدیث بیان کر رہا ہوں میرے بعد آپ سے کوئی یہ حدیث نہیں بیان کرے گا میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے آپ نے فرمایا تھا قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانیاں بھی ہیں کہ علم کم ہو جائے گا جہالت عام ہو جائے گی زنا پھیل جائے گا عورتیں بہت زیادہ ہو جائیں گی مرد کم ہو جائیں گے یہاں تک کہ ایک مرد پر 50 عورتیں ہوں گی یعنی ایک مرد 50 عورتوں پر ایک مرد نگراں ہوگا یہاں جو بات کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب علم دین میں بڑی کمی آ جائے گی اور جہالت پھیل جائے گی مختلف علاقوں میں جو مدرسے چلتے ہیں جہاں دینی تعلیم ہوتی ہے اس کے اساتذہ بخوبی سمجھتے ہیں کہ علم زوال کی طرف ہے مدرسے زوال کی طرف ہیں بچے اچھے سے اعراب نہیں پڑھ پاتے حدیث نہیں پڑھ پاتے تقریریں کرتے ہیں تو کئی بار وہ بھی اچھی نہیں کر پاتے اچھا درس نہیں دیتے یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خیر نہیں ہے خیر ہے اور بہت ہے لیکن جس طرح سے مطلوب ہے وہ نہیں ہے یا ایک ہی مدرسے زوال کی طرف تیزی سے بڑھ رہے ہیں حالانکہ مدرسوں کے پاس اتنی قوت ہے اتنی طاقت ہے اتنی کتابیں ہیں اتنی توانائی ہے کہ وہ جو معیار ہے اس معیار سے کہیں زیادہ بچوں کو بہتر بنا سکتے یا جہاں بچیوں کی تعلیم ہوتی ہے ان کو نہایت اچھا بنایا جا سکتا ہے اور بہت مضبوط اور بہت طاقتور بنایا جا سکتا ہے اس باب میں علم دین کے حصول پر ابھارا گیا ہے کیونکہ علماء کے انتقال سے علم بھی اڑ جائے گا اور علم کا اٹھنا قیامت کی نشانیوں میں سے ہے معزز ناظرین غور کریں بیسویں صدی کو دیکھیے کہ بیسویں صدی میں ہمارے کتنے بڑے بڑے علماء انتقال کر گئے ہم نام نہیں لیں گے آپ خود سوچئے ابھی ہم لوگ 2020 میں چل رہے ہیں اس میں کتنے لوگ انتقال کر گئے آپ بتائیے کہ ان کی جگہ پر کون کون آئے علامہ البانی کی طرح کون ہے شیخ ابن باز رحم اللہ کی طرح کون ہے شیخ ابن عثیمین کی طرح سے کون ہے علامہ عبیداللہ مبارک پوری کی طرح کون ہے علامہ عبد الرحمن مبارک پوری کی طرح کون ہے شیخ صفی الرحمن مبارک پوری کی طرح سے کون ہے ان کے علاوہ بہت سارے علماء گئے جن کا نام ہم جانتے نہیں ہیں یا ایک ہم نہیں لے رہے ہیں ان کی جگہ کس نے لی ان کا مقام کس نے لیا یہاں پر ربیعہ آیا ہے یہ ربیعہ بن عبد الرحمن ہے ان کو ربیعہ الرائے بھی کہا جاتا ہے امام مالک کے شیخ ہیں یہ محدث ہیں اور فقیہ بھی ہیں مدنی تھے ان کا اشتغال زیادہ تر رائے اور قیاس سے تھا اس لیے ان کو ربیعہ الرائے کہا جاتا تھا امام ربیعہ یہ کہنا چاہتے ہیں
कि जिसके अंदर इल्मी सलाहियत हो वो इल्मी काम करे। किसी आलिम के लिए मुनासिब नहीं है कि वो दुनिया में मशगूल हो जाए और इल्मी मसरूफियत छोड़ दे। अगर कोई ऐसा करेगा तो थोड़ी ही मुद्दत के बाद उसका इल्म चला जाएगा। हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो कहा है, ला युहद्दिसुकुम बादु, यानी मैं एक हदीस बयान कर रहा हूं तुमसे, हमारे बाद तुमसे कोई नहीं बयान करेगा, तो यह कुम के मुखातब कौन है? इसके बारे में हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि इसके यानी दो हो सकते हैं, या तो बसरा के लोग या तो ये खिताब आम है। अगर बसरा के लोगों को मुखातब माना जाए तो मतलब ये होगा कि हजरत अनस को मालूम था कि बसरा में मेरे अलावा अब कोई रसूल का सहाबी ऐसा नहीं रह गया है जिसने ये हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हो, इसलिए अब यह हदीस तुम लोग मुझ ही से सुन सकते हो। हजरत अनस बसरा के अंदर वफात पाने वाले आखिरी सहाबी हैं। इनकी वफात 92 या 93 हिजरी में हुई है। और अगर खिताब आम माना जाए तो इसका ये मतलब होगा कि हजरत अनस ने यह हदीस अपनी उम्र के आखिरी जमाने में सुनाई थी। हजरत अनस के बाद बहुत कम ऐसे सहाबी बचे थे जिनका समा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो, और जिनका साबित था उनमें कोई ऐसा नहीं था जो ये मतन रिवायत करता हो। यहां एक बात है कि जिनका समा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो ये साहबी थे, पर इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था, आपसे इनकी मुलाकात नहीं थी और आपसे इनका कोई समा नहीं था। एक बात और कही है कि इल्म कम हो जाएगा। इस हदीस में किल्लत इल्म का लफ्ज आया है और बस दूसरी रिवायतों में रफूल इल्म का जिक्र आया है। अगर दोनों का अलग अलग माना मुराद लिया जाए तो किल्लत इल्म से क्यामत की इब्तदाई अलामत मुराद होगी और रफे इल्म से क्यामत की आखिरी अलामत और आखिरी निशानी मुराद होगी। पर अगर किल्लत बोलकर अदम मुराद लिया जाए यानी कि बिल्कुल है ही नहीं तो ये ज्यादा बेहतर है और यही माना ज्यादा सही है। ऐसी सूरत में दोनों का माना एक होगा। वतक सुरुन्नेसा, इसका दो माना बयान किया जाता है। उस जमाना में फितना होगा, कत्लो खुरेसी होगी, बहुत ज्यादा लड़ाइयां होंगी, मर्द कसरत से कत्ल कर दिए जाएंगे और औरतें बाकी रहेंगी। देखिए देखिए मुशाहिदीन, मर्द हर तरह के खतरात का निशाना बनता है। मर्द घर से बाहर जाता है, वो पढ़ाता है, वो तिजारत करता है, वो गाड़ी चलाता है, वो मिलिट्री में जाता है, वो थाने में जाता है, इसी तरह से वो जहाज का सफर करता है, गाड़ी का सफर करता है, ट्रेन का सफर करता है, पानी का सफर करता है। और ये सारी जगहें ये खतरे की हैं। कभी यहाँ खतरा होता है, कभी ट्रेन का, कभी जहाज का, कभी आग लगती है, कभी लड़ाई हो जाती है, कभी खुद ही लड़ करके गिर जाता है, मर जाता है। तो कहते हैं इसी वजह से, चूंकि मर्द खतरात का निशाना है, इस वजह से औरतें भी ज्यादा होती हैं। और ये बिल्कुल तबई और फितरी बात ही है कि औरतें ज्यादा हैं और मर्द कम हैं, और मर्दों को ज्यादा औरतों की जरूरत भी होती है। इसी वजह से शरीयत ने चार तक की शादी इजाजत दी है। इस तरह औरतों की बेहिसाब कसरत हो जाएगी। इस कसरत का कोई जाहिरी सबब नहीं होगा, ये दूसरी बात है। इस कसरत का कोई दूसरा यानी जाहिरी सबब नहीं होगा बल्कि अल्लाह की तकदीर से होगा। अल्लाह इनको ज्यादा पैदा करेगा। मौजूदा जमाने में भी जो एहसाइयात है, जो राय और शुमार है, इसमें आम तौर से औरतों की पैदाइश ज्यादा होती है। उस जमाना में अल्लाह अपनी तकदीर से औरतों की पैदाइश ज्यादा कर देगा और मर्दों की कम कर देगा।
यहां ये लफ्ज जो आया है खमसीना इमरा कि एक मर्द उसकी निगरानी में 50-50 औरतें होंगी, तो इसका क्या मतलब है? इसका दो मतलब हो सकता है। वाकई में 50 औरतें होंगी, उनका निगरान एक औरत होगा, यानी एक मर्द के तहत 50 औरतें होंगी। या दूसरा माना यह है कि मजाजन ऐसा बोला गया है, यहां तकसीर और कसरत मकसूद है, हकीकत मकसूद नहीं है। अलकय्यम अलवाहिद, कय्यम निगरा को कहते हैं, एक निगरा, इसका भी दो मतलब हो सकता है। नंबर एक, ये उन औरतों का निगरा होगा, वो औरतें इसकी मौतुआ होंगी या नहीं होंगी, यानी ये उनसे जिस्मानी ताल्लुकात कायम करता होगा या नहीं करता होगा, दोनों का एहतमाल है। या एक वक्त ऐसा आएगा जिसमें अल्लाह का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, जहालत और लाइल्मी की वजह से आदमी बहुत सारी औरतों से शादी कर लेगा। एक नुक्ता यहां पर और देखें, खमसीना इमरा, बोलेंगे खमसीन इमरा, इमरा तमीज है, तमीज होने की वजह से मंसूब है। 11 से लेकर के 99 तक की तमीज मुफरद और मंसूब होती है, जैसे अहद, आशरा, कौकबा, औतीसू, अतीसू, नाजा, 30 औरतें, सलासू न इमरा, 40 मर्द, अरबाऊ न रजुला, 70 बच्चे, सबऊ न सबियन, सबऊ न तिफलन। तो 11 से लेकर 99 तक ये जो तमीज होती है ये मंसूब होती है, मुफरद होती है। अब इसके बाद में हमारा जो अगला बाब आ रहा है वो है बाब फजल इल्म। ये फजल इल्म के सिलसिले में है, अल्फदलु अज़्यादा, इल्म में इजाफा और ज्यादती। इसमें ज्यादती कैसे होगी, इस सिलसिले की थोड़ी सी बातें हैं। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए थे, आपने ख्वाब देखा कि मेरे पास दूध का प्याला लाया गया, मैंने उसे पी लिया और उसके बाद में मैंने देखा कि खूब सैराब हुआ, यहां तक कि सैराबी नाखून से दिखने लगी और बहने लगी। मैंने अपना बचा हुआ दूध उमर बिन खत्ताब को दे दिया। सहाबे किराम ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, आपने इसकी तावील क्या की, इस ख्वाब का माना क्या है, ताबीर क्या है? आपने कहा इल्म। तो यहां फजले इल्म की बात है, इसमें कोई खास मसला नहीं है। अगर कोई आदमी ख्वाब में दूध देखता है तो ये इल्म की अलामत होगी और इस बात की भी अलामत कि उसका इल्म ज्यादा होगा और उसके इल्म में इजाफा होगा। लबन की तफसीर इल्म से इस वजह से की गई है कि कसरत से, इसमें कसरत से फायदा होता है, नफा होता है, और फायदा में दोनों दोनों मुश्तरक हैं। बाबुल फुतिया वह वाकिफुन अला दाबती वगैरह, आदमी सवारी पर बैठा है या जानवर पर बैठा है और कोई आ गया सवाल करने वाला और वो सवाल करता है और आलिम जवाब देता है। ये रिवायत अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्ने आस की है, वो कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना में हज्जतुल वदा के मौके पर बैठे हुए थे, अपनी सवारी पर निकले हुए थे ताकि लोग आए और आपसे सवाल करें और आप उन्हें दीन की बातें बताएं, उनके इश्कालात और उनकी मुश्किलात का जवाब दें। एक साहब आए और कहा, मैं नहीं जान सका और मैंने कुर्बानी करने से पहले हलक कर लिया। आपने कहा, कोई बात नहीं, जाओ ज़बह कर लो। एक और साहब आए, उन्होंने कहा, मैं नहीं जान सका और मैंने कुर्बानी कर ली कंकरी मारने से पहले। आपने कहा, जाओ कंकरी मारो, कोई हर्ज की बात नहीं है। उस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
किसी भी काम के बारे में जिसे आगे किया गया या पीछे किया गया और आकर आदमी ने सवाल किया तो आपने कहा जाओ करो कोई हर्ज नहीं। यौमुन नहर के चार काम होते हैं, इन चारों कामों में जो तरतीब है वो मुस्तहब है, तकदीम ताखीर जायज है और इस तकदीम और ताखीर पर कोई फिदिया नहीं है, किसी भी तरह का कोई फिदिया नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के नजदीक फिदिया है, वो इसी हदीस को पेश करते हैं लेकिन फिदिया भी ले आते हैं, हालांकि फिदिया देने की कोई बात नहीं और कहीं पर भी इसका तज़किरा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया है। जानवर वगैरह पर सवारी की हालत में फतवा देना, सवारी की हालत में का मतलब ये कि वो सवारी पर बिलफेल बैठा हुआ है या अपनी गाड़ी पर बैठा हुआ है और उसके बाद में वो जवाब दे रहा है। गाड़ी वगैरह में होता यह है कि मोटरसाइकिल है या साइकिल है या बड़ी गाड़ी है तो इनको कोई तकलीफ नहीं होगी, लेकिन जो जानवर हैं, ऊंट है, घोड़े हैं, खच्चर वगैरह हैं, तो अगर ये दुबले हैं या कमजोर हैं तो उन्हें दिक्कत होगी। तो ऐसे ही जानवर पर बैठना चाहिए और देर तक बैठना चाहिए जो उसके बोझ को बर्दाश्त कर सके। हज्जतुल वदा सन 10 हिजरी में हुआ था, ये वदा है, वेदा नहीं है। वदाउन के का वजन फालून है, समाउन दहाबुन वदाउन, आमतौर से जुबानों पे वेदा चढ़ा हुआ है अक्सर लोगों के। अद्दाबा हर उस जानवर को कहते हैं जो जमीन पर चले, लेकिन उर्फ आम में उस जानवर को कहते हैं जिस पर सवारी की जाए। यहां एक लफ्ज आया है लिन्नासी यसअलून, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे, आप बाहर खड़े थे, लोगों के लिए खड़े थे ताकि लोग आ आ करके सवाल करें। इसकी बहुत बड़ी हिकमत है, आलिम और मुफ्ती तक आवाम के पहुंचने का रास्ता आसान होना चाहिए। देखो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में है, कोई भी आदमी आता है, दरवाजा खटखटाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल कर आते हैं और उनसे पूछते हैं, बिठाते हैं, या कोई खातून आती है दरवाजा खटखटाती है, हजरत आयशा या किसी भी खातून जो उम्मातुल मोमिनीन है रज़ियल्लाहु अन्हुम, उनके पास जाती हैं, अपना मसला पेश करती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका मसला हल करते हैं। उलमा अंबिया के वारिस हैं तो क्या सिर्फ मिंबर के लिए, सिर्फ मिंबरों मेहराब के लिए, या जहां उसका कद ऊंचा होता है उसके लिए उसको काम करना है, उसको फतवा देना है, उसको पढ़ाना है, उसे कौम की हिदायत की रहनुमाई करनी है, उनकी हिदायत करनी है। आलिम और मुफ्ती तक आवाम के पहुंचने का रास्ता आसान होना चाहिए ताकि लोग आकर सवाल करें और अपनी बात उनके सामने पेश करें। सवारी पर फतवा दे सकते हैं, इसी तरह लोग आलिम को रोककर सड़क पर सवाल कर सकते हैं। आलिम बैठा है, गाड़ी रोक लेगा और सवाल का जवाब देगा। कई बार ऐसा होता है कि आलिम के अपने शान के खिलाफ समझता है, आवाम इस बात को नहीं समझती है, आवाम अपने मसाइल में उलझी हुई होती है, उसके दिमाग पर वही सवाल सवार होता है, तो उन्होंने हाथ दिया, मौलाना को गाड़ी रोक देनी चाहिए या ड्राइवर से रुकवा देनी चाहिए अगर रोकने के लायक है, और उन्हें उतर कर या साइड में उसका मसला दो एक मिनट में हल करके तब आगे बढ़ना चाहिए। पर अगर तहकीकी सवाल है और किताब देखने की जरूरत है, तामुल की जरूरत है, फिक्र उसूल फिक्र की किताबों का मुराजा करना पड़ेगा, तो उसका सवाल सुन ले, उनको वक्त दे दें, अपने ऑफिस, अपने घर, अपनी लाइब्रेरी में बुलाएं, उसके बाद उनके मसले को हल करें या उनके फोन पर बता दें। इस सनद के सारे रुआत ये मदनी हैं। मनाजाबा अल्फुतिया बे इशारतिल यद व रास, उस आलिम का बयान जो हाथ या सर के इशारे से सवाल का जवाब देता है। अनिम ने अब्बासिन
अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुइला फी हज्जतिही। इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज्जतुल वदा के मौके पर सवाल किया जाता था। आपसे सवाल किया गया, मैंने कंकरी मारने से पहले ही कुर्बानी कर ली। आपने अपने हाथ से इशारा किया और कहा करो, कोई हर्ज नहीं। एक साहब ने कहा मैंने तो कुर्बानी करने से पहले ही हलक कर लिया। आपने हाथ से इशारा किया और कहा कोई हर्ज की बात नहीं। और दूसरी रिवायत है कि अबू हुरैरा रसूलुल्लाह वनहु से सालिम ने सुना, हजरत अबू हुरैरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया था एक वक्त आएगा इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत जहालत और फितना गालिब आ जाएगा, जहालत गालिब आ जाएगी, फितना गालिब आ जाएगा, फितने की कसरत होगी, हर्ज होगा। कहा गया अल्लाह के रसूल ये हर्ज क्या होता है? आपने फरमाया और आपने हाथ से इशारा किया, तिरछा करके इशारा किया गले की तरफ, यानी कत्ल। और इस बाब की तीसरी हदीस है कि अनासमा अकालत, हजरत अस्मा ये आयशा के पास आई और आयशा ये नमाज पढ़ रही थी, और अस्मा हजरत आयशा की बड़ी बहन है। मैंने पूछा ये लोगों को क्या हो गया है? उन्होंने आसमान की तरफ इशारा किया, लोग खड़े नमाज पढ़ रहे थे, उन्होंने सुभानअल्लाह कहा। मैंने कहा क्या ये कोई निशानी है, कोई आयत और निशानी है? उन्होंने सर से इशारा किया हाँ। मैं भी खड़ी हो गई और ये भी नमाज पढ़ने लगी, यहां तक कि मुझे बेहोशी या मेरे ऊपर बेहोशी तारी हो गई। मैं अपने सर पर पानी थोपने लगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पूरी कर ली। नमाज पूरी करने के बाद में आप खड़े हुए, हमदु सना किया और उसके बाद में कहा कोई भी चीज जो अब तक मैंने नहीं देखी थी इसी जगह पर आज मैं देख लिया हूं, जन्नत जहन्नम को भी मैंने देख लिया, मेरी तरफ वही की गई है और मुझे बताया गया है कि तुम्हारी कब्रों में तुम्हारा इम्तिहान होगा, तुम्हें कब्रों में आजमाया जाएगा। मिसल औ करीबा ला अदरी अय्या ज़ालिका क़ालत अस्मा मिन फितनतिल मसीह दज्जाल, मसीहु दज्जाल के फितने के मानिंद या उसी की तरह करीब करीब। कहती है कि मैं नहीं, मुझे नहीं याद है कि अस्मा ने क्या कहा था, मिसल कहा था या करीब कहा था। कहा जाएगा मुर्दे से इस आदमी के बारे में तुम क्या जानते हो? और इस आदमी दूसरी रिवायतों में है मोहम्मद, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके बारे में तुम क्या जानते हो? मोमिन या मुकिन, ईमान लाने वाला या यकीन रखने वाला, मैं नहीं जानता कि अस्मा ने क्या कहा था, मोमिन कहा था या मुकिन कहा था। मोमिन कहेगा या मुकिन कि वो मोहम्मद है अल्लाह के रसूल, वो हिदायत और शरीयत लेकर आए थे, हमने उनकी दावत को कबूल किया, हमने उनकी बातों को माना और हमने उनका इत्तिबा किया और उनकी पैरवी की, वो मोहम्मद हैं। तीन बार यानी वो मोहम्मद हैं, मोहम्मद हैं, मोहम्मद हैं। कहा जाएगा सो जाओ आराम से, हम जानते थे कि तुम मोमिन हो, यकीन रखने वाले हो, यानी मोहम्मद पर ईमान रखने वाले हो। जहां तक मुनाफिक या मुर्ताब का ताल्लुक है, मुनाफिक तो यानी जो मुनाफिक होता है सही ईमान नहीं है उसका, और शक या शक करने वाला, मैं नहीं जानता कि अस्मा ने क्या कहा था, मुनाफिक कहा था या मुर्ताब कहा था। वो कहेगा मैं नहीं जानता, मैंने लोगों से सुना
एक कलिमा लोग कहते थे, मैंने भी उन्हीं की इक्तिदा और उन्हीं की पैरवी में वही बात कह दी। लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ किस्म की बातें कहते थे, आपको मजनू कहते थे, दीवाना कहते थे, पागल कहते थे, साहिर कहते थे, बहुत सारी बातें कहते थे। लोग भी सुनी सुनाई बातें कहा करते थे और कहते हैं मैंने भी वही कहा। हाथ या सर के इशारा से फतवा दे सकते हैं, पर जरूरी है कि समाज में जो इशारा चलता हो और लोग उसका माना जानते हो उसी का एतबार किया जाएगा और उस इशारा का दर्जा कलाम का होगा। एक समाज में खास किस्म के इशारे हैं, उस समाज के लोग जानते हैं, आलिम और मुफ्ती भी उसको जानता है, तो उसी इशारे को बताएगा, उसी इशारे को करेगा, उसे बताएगा और उसी एतबार से फतवा देगा और मसाइल उससे मुस्तंबत करेंगे। लेकिन अगर आदमी दूसरे समाज का है तो वहां जाकर के वहां के इशारों को समझना पड़ेगा। दो चार छह मानी ऐसे होते हैं जिनके लिए खास इशारे भी होते हैं, तो उनका समझना जरूरी होगा। यौमुन नहर के चारों कामों में अगर किसी भी वजह से तकदीम या ताखीर हो जाती है तो उसमें कोई गुनाह नहीं। तकदीम और ताखीर बिना किसी सबब के होती है या उसका कोई सबब है तो सब बराबर है, इस पर कोई गिरफ्त नहीं और ना ही इस पर फिदिया है। और उसके बाद में देखें युक्बसुल इल्म, कहते हैं इल्म का उठना, सिमटना और खत्म होना, ये सारी चीजें उस वक्त होंगी जब उलमा मर जाएंगे और उनका इंतकाल हो जाएगा। अलहरजू कत्ल, हबशी जुबान में ये लफ्ज बोला जाता है अलहर्ज, और उसका माना कत्ल का होता है। हत्ता तजल्लानिल गश्यु, ये जो गश है ये दो तरह से पढ़ा जाता है, एक है गश्यु गैन पर फतह, शीन पर साकिन और या मुखफ्फ, और दूसरा है अल गश्यु गैन पर फतह, शीन मकसूर और या मुशद्दत, दोनों का माना एक है, बेहोशी की इब्तिदाई हालत। बाबु तहरीसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफद अब्दुल कैस अला अन यहफदुल ईमान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अब्दुल कैस के वफ्द को उभारना, आमादा करना कि वो इल्म की बात ईमान को याद कर ले, इल्म की बातों को याद कर ले, इन सारी चीजों को याद करके अपने मुल्क अपने शहर अपने कबीला में जाएं और उनको बताएं। मालिक इब्न हुरैस कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा था तुम अपने घर जाओ और उनको जाकर तालीम दो। यहां पर जो हदीस आई है यह हदीस अबू जमरा की है, कहते हैं कि मैं इब्न अब्बास और लोगों के दरमियान तर्जमानी कर रहा था। फकाला, उन्होंने कहा अब्दुल कैस का वफद आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये लोग आए, जब ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुए तो आपने उनका इस्तकबाल किया, आपने कहा कौन सा वफद है या आप कौन से हजरत हैं, कहां से आए हैं? लोगों ने कहा रबिया, आपने कहा आप लोगों का आना मुबारक हो, खुश आमदेद, जो ना जलील हुए ना रुसवा हुए, कैद नहीं किए गए, हथकड़ी नहीं लगी, बांधे नहीं गए, इस्लाम कबूल कर लिया और अपने आप चले आए। उन लोगों ने कहा हम बहुत दूर दराज से आए हैं, हमारे और आपके दरमियान ये मुसर कबीला के कुफार हैं, जिस वक्त ये लोग आए थे उस वक्त वो मुसलमान नहीं हुए थे यानी मुसर वाले, और हम सिर्फ हराम महीने में आपके पास आ सकते हैं, आप हमें कुछ चीजों के करने का हुक्म दीजिए जिसे हम अपने पीछे के लोगों को जाकर बताएंगे।
हम उस पर अमल करेंगे और उसके और उस पर अमल करके हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको चार चीजों का हुक्म दिया और चार चीजों से रोका। आपने उनसे कहा था कि अल्लाह पर ईमान रखो, अकेले अल्लाह पर ईमान रखो, यानी अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक व सहीम नहीं है। फिर पूछा, जानते हो कि ईमान बिल्लाह वाहदा क्या है? उन लोगों ने कहा, अल्लाह और उसके रसूल ज्यादा जानते हैं। कहा, ये शहादत और गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, नमाज कायम करना, ज़कात देना, रमजान का रोजा रखना और माल गनीमत का पांचवा हिस्सा तुम दो। और उनको मना किया दुब्बा से, हंतम और मुजफ्फत से और नकीर से या मुकय्यर से। तो ये चार चीजें हैं। अपनी जो बहस है और जो मसाइल हैं ये बहुत हैं। इनमें से पहली बात यह है कि किसी खास कौम को पढ़ने और इल्म हासिल करने की तरगीब देना, किसी खास कौम से, किसी खास कबीला से, खास लोगों से, आम लोगों से, यही कि जो जिस समाज में आदमी रह रहा है उन सारे लोगों को बताए और उनको उभारे कि वो लोग पढ़ें। ये तरगीब आम भी है और खास भी है। तरगीब दिलाने के लिए प्रोग्राम करना, जैसे अभी पढ़ने का वक्त आ रहा है या तालीम, पूरे हिंदुस्तान की तालीम चौपट हो गई या पूरी दुनिया की तालीम चौपट हो रही है, तो तरगीब दिलाना, लोगों को जुमा के खुतबों में बताना, दुरूस में बताना कि आप अपने बच्चों को पढ़ाएं, अपने बच्चों की हिफाजत करें, अपने जवानों की हिफाजत करें और अपने घरों को कैसे रखें, तो ये सारी चीजें बताना चाहिए, सब इसमें शामिल है। आदमी अपने घर वालों की तरबियत करे और उन्हें तालीम दे। ये गलती बहुत से लोग करते हैं कि दौड़ दौड़ कर खुतबा और तकरीर करेंगे, इस शहर में जाएंगे, उस शहर में जाएंगे, लेकिन अपने घर की तरफ नहीं देखेंगे कि उनका घर जल रहा है, वहां से धुआं उठ रहा है, उनके लड़के बर्बाद हो रहे हैं, जबकि आदमी का सबसे कीमती सरमाया उसकी औलाद होती है। इसके बाद में बाबु रहला फिल मसलती नाज़िला व तालीम अहलिही, जदीद मसाइल और नए मसाइल में सफर करना और सफर करके आलिम के पास जाना। यहाँ जैसे कोई भी समाज है, हमारा घर है, आपका घर है, कोई नया मसला पेश आ गया तो उस नए मसले की वजह से, और हमारे समाज में आलिम नहीं है तो उस मसले की वजह से मुफ्ती के पास जाना, आलिम के पास जाना या बड़े इदारे में जाना। यहाँ पर जो रिवायत है वो उकबा बिन हारिस से मरवी है, इन्होंने अबू एहाब की लड़की से शादी की। ये दोनों एक साथ रह रहे थे, थोड़े ही दिन हुए थे कि ये खातून आई। इन्होंने कहा कि मैंने उकबा और जिससे शादी की है, इन्होंने उकबा और उनकी बीवी दोनों को दूध पिलाया है। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों रसाई भाई बहन हैं। फकाल लह उकबा मा आलमु अन्नके अर्दातनी वला अखबरतनी, मैं ये नहीं जानता कि आपने मुझे दूध पिलाया है और आपने मुझे कभी बताया भी नहीं कि आप दोनों भाई बहन हो। अब इसके बाद में इनके दिमाग में ये बात आई कि अब क्या करें, ये मक्का में थे, ये वहां से सवार होकर के मदीना आए, आकर के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया। फकाल रसूलुल्लाह सल्लम कई फावकत कील, कैसे तुम दोनों शौहर बीवी की हैसियत से रह सकते हो जबकि ये बात कही गई कि तुम दोनों रजाई भाई बहन हो। ففارقها उकबा ने उनको छोड़ दिया, उनको तलाक दे दिया और फिर इस खातून ने दूसरे से शादी कर ली। अगर कोई मसला पेश आता है और उसका हल करने वाला कोई नहीं है तो सफर करके बड़े आलिम या मुफ्ती के पास जाना,
बड़े इदारे में जाना और ये मसला हल करवा के लाना। हजरत उकबा ने मसला की तहकीक के लिए मक्का से मदीना का सफर किया था। नाजिला नाजला यंजिलों से बना है। नाजिला इसम फाइल है, इसका माना होता है नाजिल हुआ, उतरा। मुश्किल हालात और नए मसाइल को नवासिल कहा जाता है। नवासिल पर मुस्तकिल किताबें लिखी गई हैं। इन किताबों को तलबा खुसूसी तौर पर पढ़ें, उलमा पढ़ें और इल्म फिक्र की रोशनी में लोगों की रहनुमाई करें। खास तौर से जो लोग खुतबा देते हैं, अभी 100 से ज्यादा नए मसले दुनिया में आ चुके हैं, उन मसाइल के बारे में लोगों को बताएं। बस एक एक लफ्ज में नवासिल के असबाब के बारे में मैं बताऊंगा कि नए मसाइल क्यों पैदा होते हैं। एक तो इल्मी तरक्की, इल्म से मुराद साइंस, साइंसी तरक्की और सनाती तरक्की। सनाती तरक्की, साइंसी तरक्की, टेक्नोलॉजी की तरक्की की वजह से, नंबर एक। नंबर दो फजूर, फिस्क और फजूर की कसरत कि लोगों का दीनी जज्बा और ईमान कमजोर हो गया, ईमान की रस्सी ढीली हो गई और लोग उसी में डूब गए। यहां पर बात आई है रेहला की, तो हम रेहला के बारे में हम चंद बातें लाजमी तौर पर आपके सामने रखना चाहते हैं। सफर, इल्म के लिए सफर करना ये बहुत जरूरी होता है। तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के बेटे अब्दुल्ला थे, साले थे और दूसरे भी थे। इन्होंने अपने वालिद रहमतुल्लाह से पूछा कि कोई तालिब इल्म है क्या अपने गांव के आलिम के पास रहे, या ये कि दूसरे इलाके में जहां बहुत से उलमा हैं और फन के एक्सपर्ट और माहिर हैं वहां चला जाए। कहा वो सफर करे, पूछ करे और जहां ज्यादा उलमा हैं, बड़े उलमा हैं, वहां जाए और उनके पास जाकर उनसे इल्म हासिल करे। इब्ने खल्दून ने कहा था कि तलब इल्म के लिए सफर करना और मशाइख से मिलना उसके कमाल में इजाफा करेगा। और इसी तरह से इब्ने जमा ने कहा था कि आदमी अपनी जवानी की कुर्बानी दे, अपने औकात की कुर्बानी दे और जाकर के इल्म हासिल करे। मसरूक बिन अजदा, इनके सिलसिले में शाबी ने कहा था इनसे ज्यादा इल्म हासिल करने वाला मैंने किसी को नहीं देखा। अबुल आलिया कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के वास्ते से कोई हदीसें सुनते थे और रिवायत करते थे और हम बसरा में होते थे तो हम राजी नहीं होते थे इसी पर, बल्कि वहां से सफर करके मदीना आते थे कि हो सकता है कोई सहाबी हमें मिल जाए और फिर हम उनसे मिल करके हदीस रिवायत करें। सईद बिन मुसैयब कहते हैं हम एक रात और एक दिन का सफर करते थे सिर्फ एक हदीस हासिल करने के लिए और एक हदीस के समा के लिए। शाबी कहते हैं कि ये कूफा से मक्का आए सिर्फ 3 हदीस के लिए, वो हदीसें उनसे बयान की गई थी। इनका कहना है कि मैंने सोचा कि हो सकता है कि कोई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साहबी मिल जाए। शाबी कहते हैं, शाबी से कहा गया इतना इल्म आपको कहां मिल गया, इतना इल्म? कहा हाँ, हमने एतमाद नहीं किया। यहाँ जो अरबी इबारत है वो है बेनफील एतमाद, यानी किताबों पर एतमाद नहीं किया, मशाइख पर एतमाद नहीं किया। इनके पास जो इल्म था वो अपने दिमाग में मुंतकिल कर लिया, अपने दिल में मुंतकिल कर लिया, उसे हिफ्स कर लिया। मेरी समझ में यही बात आती है। वह सैर फिल बिलाद, शहरों गया, शहर शहर गया, उलमा के पास गया, जा जाकर के उनसे पढ़ा और ऐसे सब्र किया जैसे कि गधा सब्र करता है। एक गधा कितना मारा जाता, कितना पीटा जाता, बांध दिया गया खड़ा है और लात दिया गया लेके चलता है, सब्र करता है, चीखता नहीं, चिल्लाता नहीं। ऐसे ही मैंने सब्र किया और इल्म हासिल करता रहा और करता रहा
वबुकूरिन कबुकूरिल गोराब, और एकदम सबे सुबह सुबह सवेरे सवेरे मैं उठ जाता था जैसे कि कौवा उठ जाता है, ऐसे ही सुबह सवेरे उठ करके और मैं तलब इल्म के लिए निकल जाता था हलकात दर्स में शामिल होने के लिए। और इसी तरह से एक सुन ले बकी इब्ने मखलत के सिलसिले में, ये अंदलुस से चल के आए थे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से मिलने के लिए। ये आए बगदाद उतरे और फिर गए, इनका सफर भी बहुत दर्दनाक और नहायत इबरत अंगेज है। सराय में उतर करके पता किया कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का घर कहाँ है, और ये वो जमाना था जब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह मुश्किलात का शिकार थे, इनके ऊपर आफतें थी मुसीबतें थी और खल्के कुरान के सिलसिले में हर तरह से इनकी निगरानी की जा रही थी। इनको बताया गया, ये जाकर के मिले और मिलकर के कहा मैं बकी बिन मखलद हूँ और मैं अंदलुस से चल के आया हूँ, पानी का सफर खुश्की का सफर बहुत मशक्कतें बर्दाश्त करके आया हूँ। इमाम साहब ने कहा मेरे बारे में तो आपने सुन ही लिया होगा, मैं क्या करूं। कहा नहीं आप हमें बताइए। कहा अच्छा ठीक है, ऐसा करो तुम फकीर का भेष अख्तियार करो और तुम भीख मांगते हुए आओ, चले आओ इनके यहाँ उनके यहाँ, मेरे घर पर भी आओ और उसके बाद हम दरवाजा खोल देंगे, तुम चले आना और अंदर हम जल्दी जल्दी एक दो तीन जो भी हो सकेगा हम हदीसें बयान कर देंगे। तो कुल मिलाकर के कहना यह है कि अर्रेहला फिल मसलति नासिला, मसला कोई पेश हो तो सफर करके जाना और तलब इल्म के लिए इल्म में इजाफा के लिए सफर करना, इससे आदमी के यहाँ इल्म बढ़ेगा और तजर्बे होंगे। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।